वीडियो ध्यान से देखा होगा तो आप लोग को मालूम है कि आजकल ये सारी घटना बहुत ज़्यादा घट रही है कि गेहूँ के खेतों में अचानक आग लग जा रहा है। हो सकता है कि हीट ज़्यादा बढ़ने के कारण गेहूँ के खेतों में आग लग जाए जुगाटी के दिन। लेकिन जौन लोग रास्ता से जाता और सुट्टा मार के खेत में गिरा देता, सिगरेट की बात करता हूँ। सिगरेट पियता और खेत में गिरा देता जेकरा कारण अगर आग लगता तो आप मत करी। सिगरेट अगर पिए के टाइम बाद वगैरह रुक के सिगरेट के बढ़िया से बुझावल के भी आपके जिम्मेदारी रहे के चाहिए। सिगरेट वगैरह के सेवन करते नहीं आप, ठीक बा करिए, आपके जीवन आपके मर्जी। बट अगर रास्ता में इधर उधर खेतों में मत फेंका कीजिए, उसको रुकिए और आसानी से आगे उसको बढ़िया से बुझाइए, लातों से दाब करिए, जो भी ये सारी चीज़ों से थोड़ा बचाइए। बहुत मेहनत लगता है भाई, किसी का भी फसल है जल जाता है, देख कर इतना खतरनाक लग रहा है, जिसका जल रहा है उसको कितना लगा होगा प्लीज़।